अस्सलाम वालेकुम भाईजान। माशाल्लाह से 3 अदद बकरियां लेके आए हैं। नंबर 1 पे देखें, ये पहली बारे में सुई है, पाठ है, दांत से 6 दांत है माशाल्लाह से। नीचे इसके ब्रीडर क्वालिटी का बच्चा है माशाल्लाह से, प्योर नागरा, वो भी ये भी प्योर नागरी माशाल्लाह से। देखें जी, फुल एक्टिव, 1 महीने की उम्र है माशाल्लाह से। बकरी के नीचे 2 लीटर दूध है जी, 2 लीटर दूध है माशाल्लाह से। बहुत ही प्यारा नागरा ब्यूटी में बच्चा भी और बकरी भी। और माशाल्लाह से ऐसी चीज़ें हैं कि ये रखने वाली चीज़ें हैं, फुल शौक वाली चीज़ें माशाल्लाह से। बकरी की हाइट लेंथ देखें, बकरी की सींग देखें, बकरी की आंख देखें, वाइट आई माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़। नंबर 2 पे है जी, ये भी नागरे में है माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है जी। दूसरा वारा डिलीवर करेगी, वाइट आइज़, तोता फेस। दांतों से चेक करें जी, 6 दांत है, 8वें की कनी निकाल रही है माशाल्लाह से। पिछले वारे का जो है 3.5 लीटर इसका रिकॉर्ड है माशाल्लाह से। दूसरा वारा सुएगी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़ है जी। नंबर 2 पे वाइट आइज़, चिपटे हुए सींग हैं, चला के चेक करवाते हैं जी माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत चीज़। हाइट लेंथ वाली बकरी है, बहुत ही बड़ी बकरी है जी माशाल्लाह। ऐसी बकरियों के जो है लोग 2.5-3.5 लाख रुपए जो है रेट करते हैं। 15 एक दिन ले जाएगी सोने में माशाल्लाह से। नंबर 3 पे जी, ये भी नागरे में है, यही पाठ है, दूसरे वारे में सोएगी माशाल्लाह। कानों की लेंथ और कानों की चौड़ाई वो दोनों चेक करें जी। वाइट आइज में चिपटे हुए सींग है माशाल्लाह से। देखेंगे चौड़ाई कानों की खाली चेक करें। दांतों से ये भी 6 दांत है, 8वें की कनी निकाल रही है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है ये भी। प्रिंट देखें बकरी का कितना प्यारा है माशाल्लाह से। हवाना देखें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है जी। शौक वाली चीज़ें हैं जी, शौक वाली चीज़ें, खूबसूरत शौक वाली चीज़ें जी माशाल्लाह से। और चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी किया करें जी माशाल्लाह से। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है माशाल्लाह से। बकरी देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत चीज़, क्वालिटी, शौक वाला, भरपूर शौक वाला जानवर है जी। अल्लाह हाफिज़ जी।